सर क्या हुआ है आपको? हमारा ये बैक पेन है। हाँ और उसके वजह से पूरा लेग जो है हाँ। उसमें पेन होता है। अच्छा, बैक से कब से हो रहा है? ये करीब मेरा 1.5-2 साल हो गया। 2 साल हो गया। कैसे हुआ ये? कुछ पता चल रहा है कि कहीं पर ऊंचा नीचा में पैर दिए ऊंचा थे, नीचा गिरे नहीं। थे? हम लोग का जो काम है ना गल्फ में, हाँ। थोड़ा वेटेड काम है। वेटेड माने कितना वजन उठाते लगभग? बराबर नहीं होता, कभी कभी वेटेड काम आ जाता है। फिर भी कितना उठाना पड़ता है? एसी का काम हम लोग का है। अच्छा अच्छा। आउटडोर उठाने में भी है ना, हाँ, उसमें एक बार हमको लगा था होगा थोड़ा बहुत कुछ। हाँ। हाँ। लेकिन पेन धीरे धीरे थोड़ा बढ़ते गया, तो फिर मैं वहाँ डॉक्टर को देखा। अच्छा अच्छा। देखने के बाद वो आपको एमआरआई भी किया। अच्छा। एमआरआई रिपोर्ट हाँ हाँ। एमआरआई में बोला कि आपको जो है फिजियोथेरेपी कराना होगा। अच्छा जी। फिजियोथेरेपी के लिए वहाँ से बहुत कॉस्टली पड़ रहा था। अच्छा। इसलिए मैं वहाँ कहाँ पर? गल्फ सऊदी में। सऊदी में। अच्छा अच्छा अच्छा। ओहो। मैं बोला तब छुट्टी जाऊँगा तो वहाँ जाकर अपना कराना है। अभी आप थोड़ा चल के देखिए, चलने से कैसा लगता है आपको? थोड़ा चलिए तो मेरे व्यूअर्स को थोड़ा दिखाइए। चलने से माथा सीधा रखिएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये पेन होता है। ये जगह खिंचा हुआ था। हाँ, ये जो है पेन होता है यहाँ पर। अच्छा। इससे खिंचा होता है और उसकी वजह से पूरा ये। अच्छा, थोड़ा आप चलिए तो, चलते हुए। अच्छा, आपका एक पैर छोटा बड़ा भी लग रहा है। हाँ। मेरे डायरेक्ट गिर रहा है। थोड़ा डायरेक्ट है, डायरेक्ट गिर रहा है। अच्छा, ये सही है। हाँ। लेकिन ये थोड़ा प्रॉब्लम मेरा देता छोटा है। सा और ज्यादा चलने का बाद पूरा प्रॉब्लम होता है, तो और ज्यादा छोटा बड़ा लगता है। हाँ, ये जगह में पेन होता है। जब बढ़ेगा पेन ना, हाँ हाँ। तो ये पेन होगा, यहाँ से ऐसे आता है पेन। ठीक है। कभी कभी तो हमको किडनी का भी शक हो जाता है। नहीं, किडनी में फिलहाल तो नहीं है। व्यूअर्स, मैं कायरोप्रैक्टर विप्लव कुमार। तो आप सुने केस हिस्ट्री इनका, गल्फ में थे और सऊदी एरिया में थे, सऊदी अरब में थे। तो फिलहाल उनका प्रॉब्लम, आप वहीं से यहाँ पर आए। अच्छा, तो फिर वो क्या हुआ, जब उनको लगा कि कुछ पैर छोटा बड़ा सा लग रहा है, मैंने वो कुछ भारी उठाए थे, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आया है उनको। व्यूअर्स, जो मैं अभी इनका देख रहा हूँ, इनका लेग लेंथ जो है, मैं इनका अप डाउन देख रहा हूँ। दैट मीन्स इनका जो लेफ्ट साइड है राइट साइड से बड़ा है। देखिए, ये ऊंचा लग रहा है, ये नीचा लग रहा है, आपको साफ नजर आएगा। ठीक है, तो इसको मेरे को एडजस्टमेंट करना है। सर, आपका नी में कोई प्रॉब्लम है? घुटने में? नहीं, घुटने का कोई प्रॉब्लम नहीं। घुटने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, उनका थोड़ा हाथ दोनों पैर में पकड़ लो आप, दोनों कंधे के पास से। कंधे के पास से। हाँ, लंबा दबा कर, लंबा सांस लेना आप, लंबा, मुंह से छोड़िए। और एक बार, और उठ जाइए ऊपर ऊपर ऊपर। लंबा सांस। व्यूअर्स, हमने जो इनका ड्यू टू पेल्विस से हो रहा था इनका छोटा बड़ा, फिलहाल इनका लेग लेंथ हमने सेट किया। ठीक है, नीचे चले जाइए। फिलहाल व्यूअर्स, मैं इनका नेक एडजस्टमेंट करूंगा। लूज रखिए, लूज रखिए। आप दोनों पैर को थोड़ा पकड़ लो, इस जोर से दबाओ, पूरा जोर से। लंबा सांस लीजिए सर, छोड़िए। अब पलट लो, पेट को।
हाथ दोनों पीछे ले लीजिए। सर मैं जहाँ जहाँ आपको प्रेस करूँ वहाँ वहाँ बोलिएगा, जहाँ पेन हो वहाँ पर बोलिए। हाँ यहाँ आपका पेट कैसा साफ रहता है, पॉटी कैसा होता है? सही है। फिर भी हल्का फुल्का आपका। हाँ हल्का है, और रिच खाना वाना होने के बाद। ठीक है, मैं अभी आपको डाइट बता दूंगा ऐसे क्या खाना है। ये जगह, हाँ ये जगह तो थोड़ा सा ये जगह नहीं, इतना नहीं, ये नहीं ये नहीं, नहीं, ये जगह तो पहले तो इसमें इनका स्टिमुलेट कर रहा हूँ, फिर एडजस्टमेंट करूँगा, इनका अलाइनमेंट सही करूँगा। सर लूज रखिएगा। हाँ टैप लूज रखिए, छोड़िए छोड़िए। हाँ हाँ जाने दीजिए, जाने दीजिए। लूज रखिए। लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। इसको थोड़ा पैर को पकड़ लीजिए, उठाइए उठाइए और उठाइए और उठाइए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, शाबाश। फिर इसको उठाइए, उठाइए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए। अब एक काम कीजिए, दोनों को उठाइए, आप उठ जाइए आराम से। फोल्ड मत कीजिए, फोल्ड मत कीजिए, स्ट्रेट रखिए। उठाइए, हाँ लंबा सांस लीजिए, और एक बार, और एक बार, छोड़ दीजिए। ये वाला शोल्डर में पेन हो रहा, यहाँ पर पेन हो रहा है, ये शोल्डर में, शोल्डर में, ये जगह नहीं इधर, इधर में। ये अच्छा अच्छा, फ्लैट होके सो जाइए तो। नहीं पलटी हो जाइए, आ जाइए आ जाइए आ जाइए, बस बस बस, पैर लंबा कीजिए, इसको यहाँ रखिए, इसको यहाँ फैस फोल्ड कीजिए, बस बस। माथा सीधा रखिए, लंबा सांस लीजिए, हाथ तो निकाल दीजिए, हाथ निकाल, छोड़ दीजिए। अच्छा एक काम कीजिए, हाँ हमारे और घूम जाए, बस ये पैर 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 फोल्ड, पैर फोल्ड। हाँ शरीर को एकदम ढीला छोड़ दीजिएगा। हाँ ये लॉक कीजिए, जाने दीजिए, ये वाला शरीर जाने दीजिए, और जाने दीजिए, जाने दीजिए, और एक बार, इधर माथा दीजिए, और लूज रखिए, लूज रखिए, लूज, इसको छोड़ दीजिए यहाँ पर। हाँ लूज रखिए, और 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 लूज रखिए। देखिए आप आ जाइए, लूज कीजिए, पैर लूज, लूज लूज लूज, छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए। हाँ शाबाश, और ऊपर चले जाइए, लूज,
अभी पेन आ रहा है, जो आपका पेन आ रहा था हल्का है इसमें इसमें ऐसे जब उठाते हैं इसमें आता पेन, इसमें नहीं। इसमें नहीं, हाँ इसमें इसमें आ रहा है। एक काम कीजिए, इधर माथा कीजिए, इधर माथा कीजिए, उधर पैर कीजिए। लंबा सांस लीजिए, आप उठ और थोड़ा सा रख लीजिए, उठने मत देना, इसको इतना जोर से दबाना कि उठे ना दे। लंबा सांस और एक बार और थोड़ा सा रख लीजिए, छोड़ दीजिए। अब पेन आ रहा है, जैसा पेन आता था वैसा नहीं। लंबा सांस लीजिए, हाथ दोनों ऊपर उठा के पकड़िए तो चौकी को। हाँ, लंबा सांस लीजिए, यहाँ पर थोड़ा लंबा सांस और एक बार, हो गया। अभी एक एक पैर उठा के देखिए आप, कौन हल्का है कौन भारी है। दोनों आराम है। दोनों समान लग रहा है। थोड़ा सा पकड़ रहा, यहाँ थोड़ा सा पकड़ रहा, लूज और एक बार ये पैर फोल्ड कीजिए, छोड़ दीजिए। लंबा सांस, आप देखिए, उठाइए। ठीक है, थोड़ा आराम लग रहा है पहले से। अब थोड़ा चल के देखिए, देख पैर जो आपका डायरेक्ट गिर रहा था, पैर डायरेक्ट गिरना में बंद हो गया। यही ज्यादा प्रॉब्लम मेरा था। बैठ, लूज रखिए। हाँ, लूज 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 लूज। लूज अब देखिए, अब चल के देखिए। अब तो आपका चाल भी बदल गया, तो डायरेक्ट गिर रहा था। अब ऐसे ऐसे एक एक पैर पूरा पेट तक लगा के देखिए। हाँ, चल के देखिए। बदलाव लिया है। आप मेरे ऊपर पूरा बॉडी वेट छोड़ दीजिएगा। हाँ, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, और एक बार छोड़ दीजिए। हाँ, आप देखिए, आप चल के देखिए। नहीं सही है। हुआ? चलने में पहले यहाँ लगता था थोड़ा। जो काम करने से आपको पेन फील होता था वो काम करके देखिए। नहीं वैसे नहीं, ये आप लोग का जो ड्रिल होता है ना, ऐसे थोड़ा पैर को पसार के ऐसे ऐसे करके देखिए।
ठीक है, ऐसे जगह इस जगह में आई, हाथ को ठीक घुमा सकते हैं ऐसे दोनों तरफ से। हाँ शाबाश। नियर अबाउट 100 में कितना बोलेंगे? 70 80? 80 तो है। 80 है। मेरा नाम मोहम्मद अलाउद्दीन अंसारी। मोहम्मद आलम। आप मैंने आप दुबई में ही सेटल रहते हैं क्या? नहीं, सऊदी में। सऊदी में। सऊदी में। आप फाइनल वहीं पर रहते हैं क्या? अभी फाइनल वही है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप चैनल कहाँ से देखे मेरा यूट्यूब? चैनल हमारा एक भतीजा है, वो देखा, अच्छा। वो मेरे को बताया। अच्छा अच्छा उससे पहले हम लोग पेन रिलीफ में गया था, अच्छा अच्छा अच्छा। तो वहाँ बताया कि यहाँ रह के आपको करना होगा। तो हमारा वैसा कोई वहाँ रिलेटिव नहीं है कि वहाँ रह पाएंगे। अच्छा जी। अब सीपुर का मतलब है कि हावड़ा जाना आना, मतलब बहुत बहुत बड़ा अभी सर आपको मैं एडजस्ट किया, कैसा लग रहा? अभी पहले तो बहुत से अच्छा महसूस हो रहा है। पहले से फिर भी पहले से बहुत अच्छा है। तो सर ऐसे कि आपके साथ पहले भी कायरोप्रैक्टिक, इसको बोलते हैं कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट, जिसमें मैनिपुलेट किया जाता है, तो पहले भी आपके साथ कभी ऐसा हुआ था? नहीं, ऐसा पहले मैं नहीं किया। नहीं ट्रीटमेंट नहीं। मैंने आप तो बाहर रहते आउट ऑफ इंडिया, तो वहाँ पर भी ऐसा कोई वहाँ मेरे को सजेस्ट किया था जी जी, लेकिन मैं वैसा वहाँ मतलब काफी डिस्टेंस की वजह से नहीं जा पाया। नहीं जा अगर पाए। उधर जाएंगे तो फिर ड्यूटी नहीं होगा, ड्यूटी जाएंगे तो उधर नहीं होगा। अच्छा, 15 दिन में गैप करना गल्फ में, मतलब बेयर करना बहुत बहुत मुश्किल बहुत है। मुश्किल। तो सर ये जो ट्रीटमेंट अभी आपको दिया और आप जो फील कर रहे हैं, तो आप क्या बोलना चाहेंगे आपका जो मेरे व्यूअर्स लोगों को, या फिर आप अपने दोस्तों को क्या बोलना है मेरे यूट्यूब के चैनल से? यूट्यूब चैनल में तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और मतलब हमको रिलीफ मिला 100 में लगभग 80% तो मतलब अभी हम रिलीफ sure मिली। हैं। अभी मैं आपको कुछ एक्सरसाइजेज बता दूंगा, कुछ पोस्चर केयर बता दूंगा, कुछ डाइट बता दूंगा। उसके बाद ये सब क्या होता है, जनरल कभी कभार बॉडी वेट बढ़ने से भी होता है। हाँ। हाँ, तो हम लोग का तो कामकाजी जिंदगी है, तो बॉडी वेट बढ़ने से भी होता है। तो मैं अभी आपका बॉडी वेट और ना बढ़े कैसे, इसके विषय में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, और वो तरीका मैं बता दूंगा जैसे और बॉडी वेट ना बढ़े और बॉडी बढ़े ना बढ़े, ये पेट ना बढ़े, इसका कुछ बताइए। पेट गर्ल्स में ज्यादा बढ़ता है, वो भी मैं बता दूंगा। इसकी वजह से हमको ज्यादा परेशानी है। ठीक है, वो भी मैं बता दूंगा कि किस ढंग से आप डाइट में रहोगे तो ये चीज़ होगा नहीं। और बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।